हेलो गाइस, वेलकम बैक टू भाग्यश्री किचन हब। आज हम बनाएंगे पनीर टिक्का पॉपकॉर्न। पहले हम बेसन को सेक लेंगे। कढ़ाई को गर्म करेंगे और बिना तेल के ही बेसन को सेक लेंगे। बेसन को हिलाते रहे, नहीं तो ये जल जाएगा। बेसन अच्छे से सीख गया है। अब हम लेंगे दही। दही गाढ़ा होना चाहिए, पतला नहीं। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, जीरा पाउडर, काला नमक, लहसुन अदरक का पेस्ट, काली मिर्च पाउडर, गरम मसाला और अमचूर पाउडर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया और पुदीने की पत्तियाँ। अब इसमें हम डालेंगे बेसन जो हमने सेक के रखा था। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पनीर। पनीर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाला हमने बनाया है वो पनीर में अच्छे से कोट हो जाए। देखिए, पनीर और मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम पनीर के चारों तरफ अच्छे से ब्रेड क्रम्स लगा लेंगे। ब्रेड क्रम्स की जगह आप कॉर्नफ्लेक्स को भी पीस कर लगा सकते हैं। पनीर को 10 मिनट तक रेफ्रिजरेटर में रख दें। अब हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तेल गर्म होना चाहिए। मीडियम हाई फ्लेम पे हमें इन्हें फ्राई करना है। देखिए, पनीर सिकने लग गया है। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। अब हम बनाएंगे पॉपकॉर्न के साथ खाने के लिए चटनी। चटनी के लिए हम हरी मिर्च, हरा धनिया, पुदीने की पत्तियाँ, काला नमक और थोड़ा नींबू का रस डालेंगे और इसे पीस लेंगे। चटनी रेडी हो गई है। अब हम इसमें मिलाएंगे मेयोनीज और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मेयोनीज की जगह आप दही का भी यूज़ कर सकते हैं। तैयार हो गए हमारे पनीर टिक्का पॉपकॉर्न। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।